आजकल की बदलती जीवन शैली में अधिकतर लोग बाहर के जंक फूड्स का सेवन कर रहे हैं, जिससे उनकी सेहत पर बुरा असर पड़ना शुरू हो जाता है। लेकिन कहा भी जाता है कि मौसम का बदलाव सीधा आपकी सेहत पर असर डालता है। तो ये असर कभी नकारात्मक होता है तो यही असर कभी सकारात्मक साबित होता है। तो वहीं सर्दियों के मौसम में अधिकतर लोग सर्दी जुकाम की समस्या से परेशान नजर आते हैं, जिससे निजात पाने के लिए ना जाने कितने तरीकों को आजमाना शुरू कर देते हैं। साथ ही घरेलू नुस्खों को आजमाना नहीं भूलते। लेकिन अगर आप वाकई में सर्दी जुकाम से निजात पाना चाहते हैं तो आज हम आपको इसके लिए घरेलू नुस्खे से रूबरू करवाएंगे। जी हाँ, आप इसके लिए किशमिश का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप रात को सोने से पहले कुछ दाने किशमिश को लेकर पानी में भिगो दें और सुबह के समय आप इसे अच्छे से पीस लें और उसे थोड़ी देर उबलने दें। जब आधा उबल जाए तब आप इसमें स्वाद अनुसार चीनी को मिला सकते हैं। उसके बाद आप इसे थोड़ी देर और उबालें। अगर आप रोजाना रात को इसका 1 गिलास सेवन करते हैं तो इससे आप सर्दी जुकाम की समस्या से मिनटों में निजात पा लेते हैं। साथ ही आपको इससे काफी हद तक राहत भी मिलती है। तो बेहतर होगा आप इस घरेलू नुस्खे को आजमाना ना भूलें, जिससे आप सर्दी जुकाम की समस्या से निजात पा सकते हैं। किरण हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।